फ्रेंड्स, वेरी गुड मॉर्निंग। कैसे हैं सब लोग? तो अभी सुबह के बजे है, 7:30 बजे है और मस्त मॉर्निंग हो गई है और धूप भी आज सुबह सुबह अच्छी आई है। देखो यहाँ पे बहुत बढ़िया वाली धूप आ गई है, काफ़ी टाइम के बाद आई है। लेकिन सुबह सुबह जो जब भी उठते हैं ना, तब बादल बादल ही होता है, बारिश वाला ही मौसम होता है। लेकिन आज धूप आ गई है ना, तो अच्छा लगता है। और कल का दिन बहुत बढ़िया रहा है। कल गए थे हम गाड़ी लेने के लिए और फाइनल भी ले लिया है और दिखाएंगे कल की वीडियो में। तो चलो अभी मम्मी क्या कर रहे हैं, आरोही रोही। अभी आरोही तो अभी सो रही है, हर रोज जल्दी उठ जाती है लेकिन आज सो गई क्योंकि कल बाहर गए थे ना, तो थकी पकी कल सोई नहीं थी दोपहर में, तो अभी सो गई थी, अभी सो गई है। और अभी नवरात्रि की शुरू हो गई है, मस्त प्रिपरेशन। तो देखो यहाँ पे मम्मी भी आ गए हैं। स्वामी नारायण, स्वामी नारायण, गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग, केम छे? અલગ લાગે ફેસ તમારો, કડી પહેરી છે ને કાન માં, એટલે સરસ લાગે છે। કેટલા દિવસ પહેરી નતી? ત્રણ ચાર મહિના થઈ ગયા ને? ચાર મહિના થઈ ગયા। સરસ સરસ, એક બુટી હોય, એક બુટી હા, એક નો હોય, હા, બુઠું લાગે। બરોબર, ચલો સબકી ભાખરી હો ગઈ હે, દિવાળી માં તાર પપ્પા ને કહું ને, દિવાળી પછી ને બે ત્રણ દી આપણે નીકળી જવું છે, વડતાલ ને ત્યાં જઈ આવું છે, ત્યાં જઈ આ બધા ભગવાન સ્થળ હોય ને એ લઈ લેવાય। અને મેં કીધું હામે વાળા ઓલા નીતિનભાઈ ને પૂછો, એ નહીં કેવાય, એ બે કપલ ઈ સારી છે, તો જો જો ઓલા પણ જઈએ, સત્સંગ બધા બે કપલ હોય તો મજા આવે, એકલા એકલા નો મજા આવે, ખેર કાવે તા સોમનાથ છે, સતાધાર છે, ત્યાં તો આપણે જઈએ, સતાધાર તો જઈએ, વા સોમનાથ જવું છે, બે દી ત્રણ દી થાય, નવરાત્રી ની શરૂ સરસ થાય ને પપ્પા, ત્યારે સરસ થાય નવરાત્રી, કાલે ગરબા છે ને, પેલું નોરતું અને પણ મમ્મી એવા છે, મહેનત બહુ કરે છે, મહેનત તો નગર ને ઉજળું દેવું પડે, એ વાત સાચી, કામ બધું ડેકોરેશન થઈ ગયું ને, હા હવે બસ માઈક ને ચાલુ કરવાનું, શરૂ કરવાનું કે ચાલુ થાય છે ને, થાતું ઉપર વાળું કેમ બાંધ છે, બાંધણ બાકી છે ઓર બહાર કા ભી કામ ને મેને નિપટા દિયા હે સબ કુછ, આજે ગાંધી જયંતિ રોહી કડવો લીમડો મસ્ત લાગે, કેવો લાગે, કડવો લાગે, મીઠો લાગે, કાલે પેલું નોરતું છે મમ્મી, હા કાલે પેલું રાસ લેવાનો છે ને, તમારે એક વર્ષ થશે ને હમણાં, મમ્મી કઈક સાલ અભી ખતમ હો જાયગા નહીં મમ્મી, પતા નહીં ચલો ને, એક સાલ કેસે પૂરા હો ગયા, હા તો વરસ વહી ગયું, નોરતા નોરતા નોરતામ તો હતી જ ને ભાઈ, તમને પપ્પા આપડે દિવાળી પછી આપડે બીજ માં ગરબા લીધા તા ને, અહીં બધા આપડે કઈ રાખ્યા તા, શરદ પૂનમ હતી, દિવાળી પછી બધા આવ્યા તા સુરત થી, દિવાળી ઉપર બધા છોકરા, કેવો મસ્ત મોટો ઉત્સવ કર્યો, નઈ બહુ મજા આવી હતી, કભી ધૂપ આખરી આ ગઈ હતી, સુબહ સુબહ ધૂપ આ જતી હે, ઓર શામ કો ફિર બારિશ આ જતી હે, નઈ મમ્મી કાલે નહોતી એટલે સારું હતું, ગોઠવાઈ ગયું બધું, સાંજે આદર થાય છે પાછો, પાંચ વાગે ગરમી થાય એટલે તરત આદર થવા માંડે, પાંચ વાગે ને એટલે વાદળ થોડા ઘટે, કાલ ગાસતો તો બહુ, હા કાલે અવાજ રાત્રે બહુ આવ્યો નહીં, તો આ બિચારા બધા મહેનત કેટલી કરતા હતા કાલ ફિટિંગ નવરાત્રી નું, અને બધું પાણી માં છે બધું, તો મજા કરવાની, હા છોકરા, કલ મમ્મી જો જો સાડી લઈ કે આવી હે ને, કલ કે વિડીયો માં દેખાય નહીં મમ્મી, પૂરા વિડીયો દેખાય, સાડી સાડી બહુ સારી સાડી લઈ કે આવી મમ્મી, બહાર લઈ લાતી ને મમ્મી,
મમ્મી કોણ લાગે તો એટલે કોણલા ની તમને વધારે ગમે નહીં ખરી ગમે એવી લેવાય મને મારે ઓમરેલી જાય મને ગમે ઓમરેલી સી લઉં નહીં તમે કોણ લાવે રે એટલે તમને કોણ લાગે વધારે હોય નહીં મને ગમે એવી હું લઈ આવું તો તને ગમે એવું તું લાવે આપણે પેરો આપણે કોને પૂછવું કોને પૂછવાની જેઠ ને તો કઈ ખબર ન હોય એને એને કઈ કહેવાનું નથી કેવાનું ન લાવું છું આ કે લાવવાનું ના છે આથી પેરો લાવવાનું લઈ આવવાનું આપણે ઘર માં સૂટ છે જેમ જે વસ્તુ ગમે કોઈ ના ન પાડે કોઈ ના પાડે એમ દિવાળી કા મમ્મી હા હમણાં દિવાળી વર્ષ પૂરું થઈ જાય હમણાં ખબર નહીં પડે આરો બાલ મંદિર ને જાઉં બેટા હે આરો એ આરોહી મને કાલ કે મો મન ચોલી પહેરાવે છે હું ગરબા રમવા જઈશ હે તો ફ્રેન્ડ્સ ગુડ મોર્નિંગ કિંજલ ને કર દિયા હે ઓર મેને આગે બડાને કા વિડિયો અભી સોચ લિયા હે તો અભી બજ ગયા 11 મેરે પાપા બેઠે ઓર યહાં પર માં બેઠી હેર વોલ રપા રપ મસ્ત માલિશ હો રહી હે હે મમ્મી બધે મમ્મી કમેન્ટ કરી કે કિંજલ મમ્મી કેમ તેલ નથી નાખતા તો મમ્મી તમે ઓછું નાખો છો કે કિંજલ નાખી નથી દેતી મેહંદી એકાદ વાર તમે નાખો જ નઈ હા મેહંદી મમ્મી નાખે પૈસા હે દેખો હા ગરબા રમવા તૈયાર થઈ ગઈ બેઠી અને ઓલી ન્યા રમે જો ફૂલહડી તુલસી એ તુલસી દેવી આ આવો જો દીકરી તુલસી નો ક્યારો તુલસી ઉપર જ ઉભી છે જો એ હા ફેમલી અહિયાં તું ગડ્ડા સુકાયા હૈ પીપી કર જાતી હૈ કિંજલ આરોહી રોહી એ બચ્ચા પાલટી પી સુકાયા તો ક્યાં કીટાણુ જમશો તે ચલા જતા ચાલે ભાઈ 11 પપ્પા બધું તૈયાર થઈ ગયો વરસાદ નહીં આવે બધું મંડપ મંડપ બધું બંધ થઈ જાય ના વરસાદ તો કઈ આ મેચી નહીં એમ 12:30 વાગે સુધી તે કાલ ગાજતો તો બધું સરસ કરી દીધું ને બહાર લીપણ વીપણ સરસ આજ રાત નું ડેકોરેશન ભાઈ ગરબા નું દેખાડવાનું છે બરાબર કાલ તો પહેલો દિવસ છે હા બધું આજ ફાઇનલ એન્ડ કરી દેશે હા ઓર કાલ આપ કે સરપ્રાઈઝ લેને જાના હે હા તો મજા આ જાય કે બહુ અચ્છી હે શું કરે બેટા એ થોડો લોલોપોપ છે કડવો કડવો લાગશે લીમડો હે આકીમ કાવું છે ગોલી છોકરી આઈસ્ક્રીમ બનાવે છે હે જબરી આજ નવરાત્રિ કા ડેકોરેશન જબરદસ્ત આપકો લગેગા 12:30 બજ ચુકે હૈ મેરા આપકા એડિટિંગ વાલા વિડિયો હો ચુકા હૈ રેડી ઓર યહાં પર સબ લોગ નીચે બેઠ કે ખાના ખાને બેઠ કે પરોઠી વાળો પરોઠી કેમ ગોળ કાવ છે કુચ્ચે ગોળ બજુ બો પાવે તો દેખો મસ્ત દાલ ઉબલ રહી હૈ ઉબલ કે રેડી હો ગઈ હૈ ઇસમે ધોવાડા બટેકા કી સબ્જી હૈ રોટી હૈ મસ્ત ઇસમે ભી હૈ અરે વાહ કિંજલ ચાર ભાઈ છોડે ના કે થોડું થોડું ખાવા મળે બીજું કઈ નુકસાન ઓ વાહ છે હું મમ્મી તે દાળ બધારા ગરમ ગરમ હા રોઈ આમ સેવા કરે છે ને બહુ વાંધો નહીં આ રોઈ બહુ હેરાન કરી દીધું પપ્પા બહાર જ્યાંથી તો દોપહર કે બજે ડેઢ હો રહી યહાં પે દેખો ભી બાપ બેટી મસ્તી કી મૂડ મેં અભી ચલો ઉઠાઓ અંદર લે લો ચલો રૂમ મેં પીપી વાળા પીપી કરને કે બાદ ગાડલા ભી લિયા કરો હાં લિયા કરો અભી સુખ ગયા હૈ અચ્છે સે આરોહી કો લેને દો આરોહી આરોહી ગાડ લે લ્યો ચલો ચલો તાકાત લગાઓ દેખો દેખો એ ચપ્પલ બહાર કાઢ કિતના અચ્છા લગ રહા હૈ દોનો કો નીચે ગિરા દિયા ચલો ચલો તાકાત લગાઓ જોર લગા કે
चलो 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 आ रहा आम ना हुए हाँ। जो आ रो आओ ना चलो बेटा गंदू थी जाए बेटा गंदू थे तुम क्या है यहाँ पर मिट्टी नहीं होती ना सूखा हुआ है इसलिए कुछ होता नहीं होता देखो भी दोनों बेटियाँ काम करवा इसको तो खींचना भी नहीं आता लेकिन फिर भी, फिर भी वो साथ में साथ देती है रूही चलो भी सीरियसली चलो चलो अंदर ले लो चलो आरोही ताकत लगाओ आम नो आरोही चलो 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 चकलिया देखो भाई बहुत ही मस्त दोपहर में चकलिया और यहाँ पर हमारी चकली हाँ देखो उड़े जा रही है मजा आ रहा है तो ये चकलिया को सुबह और शाम दोनों टाइम यहाँ पर मस्ती करना आना पड़ता है उसको मजा आता है बहुत ज़्यादा लोगों ने किंजल और माँ को दोनों को कॉन्ग्रेचुलेशन बोला उन दोनों ने जो मेहनत करके ये मुकाम हासिल किया है उनके पीछे उन्होंने जो एक्टिवा ली है वो हम लेने जा रहे हैं तो घर पे भी अभी आ जाएगी साथिया करेंगे उसका स्वागत करेंगे नया मेंबर का ठीक है तो इसी तरह बस हमारी जर्नी चलती रहेगी आपके साथ मस्ती करते रहेंगे और आप सबकी कमेंट्स कभी कभार अगर हम नहीं पढ़ पाए और आंसर नहीं दे पाए तो आई एम वेरी वेरी सॉरी क्योंकि काम में भाग दौड़ में ऐसे होते वरना तो हम पढ़ ही लेते और कभी कभार ऐसा बहुत ज़्यादा अगर काम है तो मेरा नंबर आपके पास है व्हाट्सअप कीजिए या कॉल भी कीजिएगा ठीक है यहाँ पर सब आंसर्स का जवाब हम देंगे ठीक है हाँ बिट्टू और यहाँ पर भिंडी को थोड़ा उजड़ कर दिया है लेकिन ये वेला जो है जम गया है मस्त दूधी का वेला है बेटा ये मैं हूँ ना थी बेटा चीबू चीबड़ो हमें थोड़ा बेटे में चीबड़ो ये टमाटा जे मैं तो टमाटा आवे हमें ये भिंडा है जो रो भिंडो है ना भिंडो ये भिंडो है तू हिचका खाती थी ना हमें हिचका नहीं खाती ભીંડો છે એને શાક કેનું બધું ભાવે એમાં શાક બનાવવાનું એક્ઝિબિશન માં જાતે તો હમારે નીંબુ કા બહુત તારીફ હોતી હૈ કે લીંબુ ભી સાથ મેં લાઈએ લેકિન દેખ સકતે હો कितना मस्त है तो लोगों को बहुत ही अच्छा लगता है लेकिन अभी ये तो काम है बाकी सीज़न में तो ये जो निम्बूड़ी भरी होती है बहुत ही ज़्यादा क्योंकि ये बारहमासी निम्बूड़ी है झुरखा बहुत ज़्यादा है ये पकता रहता है और पक्का पक्का हाँ बेटू देखो ऐसा नहीं करते देखो यहाँ पर ये बच्चा निम्बू से खेलते है देखो करते रहे हाँ काचा हो ना ये काचा छे ये काचा छे એ કાચા છે દોડદાઈ બહુ છે અમારી છોકરી દોડ લઈને ફર્યા કરે ગાર્ડનમાં ફ્રેન્ડ્સ રાત કે બજ ગયે અભી 9 ઓર બહાર જો હે નવરાત્રી કા આજ ભી થોડા ડેકોરેશન હોગા સનણી બાંધેંગે મતલબ વો મંડપ સજાયેંગે સારી લાઇટ અભી શરૂ કરેંગે બહોત હી મસ્ત ઓર આપ સબ લોગો ને જો અભિનંદન કોંગ્રેચ્યુલેશન્સ માં બેટી કો બોલા હૈ ઉસકે લિયે માં બેટી સે મિલતે હૈ તો ઉસકે પીછે આપ સબ લોગો કા આશીર્વાદ ખુશિયા પ્યાર બહોત ઝ્યાદા लगाव है तो उसके मुकाम पर आज पहुंचे हैं तो आइए माँ बेटी से हम मिलते हैं सब्सक्राइबर ने आपको खूब खूब सबकी कमेंट आई कांग्रेचुलेशन सबने बहुत बोला है और सबको थैंक यू सो मच तो हूँ क्यों मम्मी थी बधाई ने बस थैंक यू बधाई ने सर सर मैं तो માં બેટી હવે વસ્તુ ખરીદશું ને હાકશું ને બીજી ત્યાં દિવાળી આવશે ત્યાં કાંક ના કાંક લેશું લેવાનું હોય તો હારે જ લેવાનું એના પરિયાણ કરીને પછી જ લેવાનું તો મજા આવે તો દોનું કી ગાડી આવી જશે ઘરે तो मैं जब गया था ना अभी एग्जीबिशन में तब एक माँ जी वहाँ पर रहते उनके मतलब बेटा और बहू जो है उनके बेटे को लेकर बाहर चले गए तो अकेले माँ जी रहते तो मेरे पास आधा घंटा बैठे तो बहुत ही उनको अच्छा लगा सुकून मिला बोले आपको देख के ऐसे 3-4-5 लोग थे तो बोले कि तुम जब बात करते हो तो हमें अच्छा लगता है सुकून मिलता है हमें देख के जो प्रेरणा मिलती है जो सुन के उनको अच्छा लगता है तो हमें वो बहुत अच्छा लगता है आप दोनों को देख के ऐसे उनको लगता है कि घर पे कितना मस्त रहते हैं सबके घर पे ऐसा नहीं होता तो काफी लोग हमें एक परिवार मान के जीते
तो उन परिवार को भी हम थैंक यू कहते हैं कि आप सब लोगों ने प्यार दिया। घर में तो कई केवा नहीं जाता कि हमें रही हम भी हां मतलब आप लोग जो सीखिए चाहे हां मतलब विचार हारा वो है तो बहुत मतलब ट्राई करते तो नहीं रह सकता हो मतलब नेचर सरखा न हो ने अभी क्या है कलयुग के हिसाब से और सबके मंथन के हिसाब से सब दुखी ज्यादा लोग है। मैंने जितना देखा उतना तो मैं इसलिए बोल रहा हूँ काफी बड़े बड़े सुपरस्टार है ना किंजल उसने भी पूछा ना कि पैसा तो बोले पैसा सुख नहीं देता वो बिल्कुल भी सुख हाँ तो हम काफी ज्ञान की बात करते हैं ना मेल हाँ, मेल हाँ, मेल हाँ, हाँ, पर मैं ऐसे जब ज्ञान की बात करता हूँ ना ज्ञानी बाबा बनते हो ना तो काफी लोग बोलते दर्शक बाप कथा करो आप ये इतना पर मैं कभी कभार इसलिए बोल लेता हूँ कि लोगों को अच्छा लगता है उनको प्रेरणा मिलती है उनके दिल को सुकून मिलता है इसलिए ये बातें उनको शेयर करता हूँ ना तो उनको लगता है कि नहीं कोई तो है जो ऐसी वाणी से हमें खुश रखता है मतलब हमें अच्छा लगता है। बोलो सवार ना भाकरी करी तो भाकरी देने निकल गए मम्मी आया बे हो तो ये मैंने भागे एकला नहीं गमती बैठी तो क्या दीकरा कहसे के मम्मी तमे बे हो कोई नो के कहसे मने तो पाया बैठे मने बहु गमे मने भाकरा बे खाया दाज करू एम थाय मम्मी तमे मम्मी बे हो ने तो मने ये के खाऊ भावसे तो मने हु आई बे ही हु करे तो के तमे बे हो तो मने खाऊ भावे तो हाल बे हु मम्मी बैठा ठेठ सुधी ठेठ मने मजा आवे ये होव जोई मने घना मां बाप ने जो ने तो मने एम थाय के हु एनी पे छोकरा आपो पड़े फेमिली ने दीकरा ने आपो जो दीकरा ने आपो जो समझे तो अलग अलग तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये आप दोनों को ये जो सफलता मिल रही है प्यार मिल रहा है वो भी आप दोनों की बॉन्डिंग भगवान का आशीर्वाद और जो भी लोग देख रहे हैं उनको सुकून मिल रहा है आप दोनों को देख के हमारे परिवार को तो उनका भी आशीर्वाद हमें मिलता है तो ये अच्छी बात है। और आज मैं अभी देख रहा था ना सलमान खान का भाई सोहेल खान बोले हमारे घर पे क्या है कोई कुरियर वाला भी आता है ना तो उनको बोलते है कि खाना खा के जाओ कि कोई आपके घर खाना खाना आता है ना तो आप उसके ऊपर उपकार नहीं करते वो आपके घर खाना खाने आया ना तो ई उपकार करे अपने ऊपर की खाधु एनु पुण्य आपने दैन गया एना पुण्य आपने मळे तो पहले दादा एवा छो ने हां तो गमे तेवा गमे ते लोको आपने घर जमाई नथी आवता ई आपने एक नसीब सारा होय कर्म तो हां बोले आधा घंटा तुम्हारे पास बैठना है तो वो सुकून क्यों मिलता है कि हम किसी की भी लागणी समझते हैं कि क्या है आज पैसों से भी ज्यादा दुख बांटने वाला कोई नहीं है कोई नहीं होता है तो पैसा होता है लेकिन वो नहीं होता दुख बांटने वाला नहीं होता ना इसलिए वो लोग बहुत दुखी होते हैं। पैसों बुद्धि से क्या काम नहीं आता नहीं आता तो ये बात भाई किसी को अच्छी लगे तो अच्छी बात है तो कमेंट कीजिए और किसी को थोड़ा प्रवचन बाबा लगे तो माफ कीजिएगा नहीं किसी को थोड़ा ऐसा लगता है कि आप बहुत ज्ञान बांटते हो पर क्या है लोगों को अच्छा लगता है हाँ लोगों को अच्छा लगता है बोले आप थोड़ा फटाफट हाँ काफी लोग बोलते हैं कम बोलो मैं भी बोलता हूँ कि कम बोलूंगा लेकिन वो हमारा कर्म होता है ना तो हम वही सोचते हैं और वही निकलता है हमें कुछ और भी मस्ती भी मैं कैसा रिश्ता बढ़ा लो कितना भी सामान ले लो बंगला गाड़ी दौलत ले लो लेकिन अंत में पूर्ण विराम खुशी का नहीं मिला ना नहीं मिला तो सब वेस्ट है हाँ। वो होना कितना भी होगा वो वेस्ट होगा हाँ तो बहुत ज्यादा किसी को ज्ञान लगा तो माफ कीजिएगा बाकी क्या है मजा आता है हमें बोलना और काफी लोगों को सुनने का सीखा तो ठीक है तो कल आपकी एक्टिवा आ जाएगी सुबह सुबह हम पहला नवरात्रि की पहला गरबा के साथ पहला नोरता पे हमारी एक्टिवा मजा आवशे काले सवारमां वेला उठी आपणे गरबो सजावीशुं अने काले एक वितरण पण करवानुं छे त्रण चार किट नुं ए पण आपणे पूरुं करशुं बराबर काल थी गरबाना वीजळी चालु मम्मी आजे मैं एक वीडियो जोयो गरबामां पाणी गोठणुं थी तोय गरबा ले ले लाइट वेगी तो ढोल ऊपर लेता था बोलो गया वर्षे हेलमेट पहन गरबा लेता आनु का नक्की न थी यही बातें चित्ते में ज्यादा तो नहीं करना चाहता लेकिन निकल जाती है लोगों को अच्छा लगता तो किसी को अगर ना अच्छा लगे तो माफ कीजिएगा सुन लेते हैं तो मजा कीजिएगा ठीक है थोड़ा दिमाग में उतारिएगा जो बहुत ही आजकल मैं जितने एग्जीबिशन में जाता हूँ ना और लोग जो मुझे अपने दुख व्यक्त करते हैं ना तब मुझे एहसास होता है
कि नहीं अभी बहुत प्यार की जरूरत है समाज में, हूफ की जरूरत है, वो कम मिल रहा है। इसलिए ज़्यादातर पैसा तो है लेकिन दुख बहुत ज़्यादा है। इसलिए एग्जीबिशन के दौरान मुझे ऐसे काफ़ी लोग मिलते हैं जो बहुत अंदर से टूटे हुए होते, तो मुझे उसके साथ प्यार करना, बांटना, खुशियाँ बांटना अच्छा लगता है। बोलना अचानक ही निकल जाता है, कुछ ऐसा नहीं है कि मैं भाषण दूँ, लेकिन वो कहीं ना कहीं ऐसी बातें मैंने सुनी होती है तो मैं बोलता हूँ तो किसी ना किसी को अच्छी लगती है। ठीक है, तो चलिए अभी यहाँ पर डेकोरेशन होगा, वो मस्ती वाला आपको माहौल दिखाते और कल से दड़बड़ाटी नवरात्रि आपको शुरू करवाते। ठीक है, आप एक दिन पहले का ब्लॉग देखते हो और अभी मैं आपको आज ही की दिन की बात करूँ तो हैप्पी नवरात्रि, आज नवरात्रि शुरू हो गई है, आज रात पे आप खेलने जाओ, धमाचकड़ी मचाओ, बारिश का ख्याल रखिएगा। ठीक है, और रात पे जल्दी घर पे आ जाएगा, काफ़ी लोग तो नवरात्रि के बाद घूमते बहुत ज़्यादा रहते हैं, तो इसके बारे में कल बात करेंगे। ठीक है, चलिए अभी बाहर का थोड़ा डेकोरेशन दिखाते उसके बाद आज का वीडियो एंड करते हैं। वाह भैया, रेडी रेडी मनोज भाई, स्वच्छता अभियान तो यहाँ पर सारा रेडी हो रहा है, सब मंडप मंडप सड़ने बढ़ने बांध के सब लोग रेडी कर रहे हैं। वाह मनोज भाई वाह, स्वच्छता अभियान क्या है, वाह भाई वाह, गांधी जयंती ना दिवसे स्वच्छता अभियान करी, वाह कानाणी भैया ऊपर चढ़ जाता चकाचक हो गया भाई सब, दोनों साइड सीरीज लगा दी, अभी बीच में सरणी बांधने का काम था वो बाकी, वो भी हो गया अभी। सुबह सुबह में बंगली बेच के बंगला कर लिया और अभी स्वच्छता अभियान चला रहे हैं। ओके, गांधी जयंती को फॉलो कर को छतरते हैं फिर सेवा करते हैं, मस्त डेकोरेशन हो रहा है अभी, तो कल से यहाँ पर भगड़ा सट्टी बोलने वाली है, तो देखते हैं किस तरह तकरा आगे बढ़ाओ, स्वच्छता अभियान बढ़ाओ। देखो वाड़वा न देखा ले, देखो यहाँ पर ये दूसरे भैया है, दोनों भाई लगे पड़े हैं। Oh, okay.